हे एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। सो आज हम जा रहे हैं करंजोल वाटरफॉल पे। तो आज मेरे साथ हैं विजय, बंटी और विजय के दो भाई और उसके साथ और दो फ्रेंड उसके आए हैं। सो अभी हम हमारा बाइक करंजोल टेम्पल के पास पार्क करके वॉकिंग स्टार्ट किए हैं। सो चलो चलते हैं, देखते हैं कितनी देर में पहुंचते हैं। शायद हम रास्ता भटक चुके हैं, किसी जंगल में पहुंच चुके हैं। विजय, वी आर नॉट दी राइट ट्रैक शायद। तो दिस इज़ आवर सेकेंड रिवर क्रॉसिंग। हमें पीछे एक पहले ही मिल चुका था, वो थोड़ा बड़ा रिवर था। अब ये थोड़ा छोटा रिवर है इधर, इसको क्रॉस करके हमें आगे जाना होगा। तो इसको क्रॉस करेंगे हम। तो हम पहुंच चुके हैं करंजोल वाटरफॉल पे, वो उस तरफ पीछे है। तो हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना जल्दी पहुंचेंगे, पर हम ऑलमोस्ट 15 मिनट या 20 मिनट शायद लगा होगा हमें। पर मैंने सुना था इधर आने में 45 to 50 मिनट लगते हैं, पर उससे पहले ही हम पहुंच गए। तो चलो देखते हैं उधर ऊपर की तरफ, वो उधर फ़ोटो खींच रहे हैं हमारे पार्टनर्स। तो चलो चलते हैं ऊपर।
टाइम टू हैव सम फूड, कुछ खाते हैं और उसके बाद हम थोड़ा नहाएंगे। तो हम आए थे किसी दूसरे ही वाटरफॉल पे, हम पहुँचे हैं किधर दूसरी जगह पर। इधर का व्यू तो बहुत ही अच्छा है, साइड में दोनों तरफ वाटरफॉल है। तो हम जिस वाटरफॉल पे जाना चाह रहे थे वो तो नहीं मिला, पर रास्ता ढूंढ ढूंढ के हम बहुत ज़्यादा थक गए हैं। तो विजय हमारा गाइड था, तो विजय को ही नहीं रास्ता पता तो हम किधर पहुँचेंगे। तो इज़ बेसिकली लोकल फ्रॉम हियर, लोकल मतलब इधर ही नियर बाय विलेज में रहता है वो, पर उसको ही नहीं पता। वो बोल रहा है अभी उसका भाई गाइड है, पर उसको भी नहीं पता कि वो रास्ता कहाँ से जाता है वाटरफॉल पे। तो हम कुछ दूसरे वाटरफॉल पे पहुंच चुके थे, तो हम जिस वाटरफॉल पे जाना चाहते हैं वो तो नहीं मिला, पर जो दूसरा मिला था वो भी बहुत ही अच्छा था। तो इट्स टाइम टू से बाय टू द वाटरफॉल। तो तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं अगले व्लॉग में।